का कोई दोष नहीं है। हे मुनिराज, आप तो बिना काम ही क्रोध करते हैं मुनिराज। तो बोले चितव पर सुखी होरा, रेसट सुनई स्वभावन मोरा। रे मूर्ख, तूने मेरा स्वभाव नहीं सुना है तो सुन। अरे सूर्य छिपे अदरी बदरी, अरे सूर्य छिपे अदरी बदरी, चंद्र छिपे ऋतु अमावस आई, पानी की बूंद पतंग छिपे और मीन छिपे इच्छा न पाए। अरे भोर बहे पर चोर छिपे और मोर छिपे ऋतु फागुन आए। अरे मोर, मेरे इस फरसे को दे, कई राजा छिपे, ढूंढे तो ढूंढे न पाए। तो बालक बोली बधो नहीं कोई, और केवल मुनि जड़ नहीं मोई। अरे मूर्ख, तुझे बालक जानकर मैं नहीं मार रहा हूँ, तू मुझे एक साधारण मुनि मत समझ। तो बाल ब्रह्मचारी अति कोई, विश्व विदित क्षत्रिय कुल जोई। अरे मूर्ख, मैं बाल ब्रह्मचारी और अति क्रोधी हूँ और क्षत्रिय कुल का नाटक हूँ। भुज बल भूमि भूप बिन किले, विपुल वार मग देवन देने। अरे मूर्ख, मैंने अपनी इन्हीं भुजाओं के बल से इस पृथ्वी को 21 बार क्षत्रियों से हीन कर दिए और उसे ब्राह्मणों को दान कर दिया है। सत्रभाव भुज छेदन हारा, और परसु विलो की महिष कुमारा। अरे मूर्ख, ले देख भयानक इस फरसे को, ले देख भयानक इस फरसे को, जो खून चाटने वाला है। अरे महिपाल सहसा बाहु की भुजा काटने वाला है। मात पिता ही जन सोच बचा, करसी महीप किशोर, गर्भन के अर्भक दलना, परसु मोर अति घोर। अरे मूर्ख, अपने माता पिता का सोच त्याग दे और घर पर गए विपालों को नाश करने वाले मेरे इस किसान फरसे को दे। तु हसी लखन बोले मृदुवानी, अहो मुनीस महाभटवान। हे मुनिराज, तुम पार पार, हे मुनिराज, हे मुनिराज, तुम पार पार, यह फरिता मुझे दिखा दे। वह क्या बात, अब तो फूकते गिरिराज पहाड़ उड़ा। तो आप अपने आप को बड़े महान योद्धा समझते हैं, जो बार बार फरसा दिखाकर मुझे डराते हैं और भूख से गिरिराज पहाड़ उड़ाना चाहते हैं। तो यह कोमड़ई बतिया बोलाई, और जो तर्जनी देखत मर जाई। मैं कोई कुमड़े की पतिया नहीं, है मुनिराज, मैं कोई कुमड़े की पतिया नहीं, जो तर्जन से कुमलाए। मैं कोई छुई मुई का पेड़ नहीं, जो छूते ही मुरझाए।
आपके पास धनुष बाण और कुठार को देखकर ही कुछ अभिमान पूर्वक कहा था मुनिराज। तू ब्रज को न समझ जने हूँ बिलोगी और जो कछुकाओ सहूँ रिस रोगी। जलता है मेरा दिल जिगर, हे मुनिराज, जलता है मेरा दिल जिगर इन कटिल कुटिल सीधे होते नहीं ब्राह्मण देवता, तुम सीधी सीधी भगवंती समझकर और यज्ञोपवीत जानकर आप जो कुछ भी कहते हैं उसे मैं अपने क्रोध को रोककर सह लेता हूँ, क्योंकि हमारे कुल में देवता, ब्राह्मण, भगवान के भक्त और गो, इन पर वीरता नहीं दिखाई जाती। हे मुनिराज, यदि इन्हें मारे तो पाप लगता है और न मारे तो अपकीर्ति होती है, इसलिए यदि आप हमें मारे तो भी आपके पैर ही पड़ना चाहिए मुनिराज। फिर हे मुनिराज, आप धनुष और बाण तो व्यर्थ ही धारण करते हैं, आपके तो एक एक वज्र ही करोड़ों वज्रों के समान है। जो भी लोग अनुचित कहो और क्षमो मुनि धीर, सुनि सरोज प्रभुवंश मणि बोले गिरा गंभीर। कायर्न मुझको जानिए, मैं शेर बब्बर हूँ, मरने का डर मुझको नहीं, मैं खौफ खतर हूँ। हे मुनिराज, यदि आपके पास धनुष बाण और कुठार को देखकर मैंने कुछ अभिमान पूर्वक कह दिया हो तो हे धीर महामुनि, मुझे क्षमा कीजिए। कौशिक क्षमो मंदया बालक और कुटिल काल बस निज कुल घालक। देखिए, यह बालक कुटिल और काल के वसीभूत होकर बोल रहा है, लगता है यह अपने कुल का नाश करने वाला है। भानुवंश लाकेश कलंको निपट निरंकुश अब बुतांसु। यह सूर्यवंश में कलंक है, निर्कुश है और मूर्ख मंद बुद्धि है। पुकाल कवलैया क्षण माही, कहो पुकारी कोर मोहि नाही। अरे सभासदों, मैं पुकार कर कह देता हूँ कि बालक जानकारी से मैं बचा रहा हूँ। तो तुम हट गो कौशिक का क्षमहि अपराधो और बाल दोष गुण नहीं नजारो। हे मुनि श्रेष्ठ, बालक के अपराध क्षमा करो, क्योंकि साधु लोग बालक के गुण दोषों को नहीं गिनते। लखन कयहु मुनि सुयस तुम्हारा और तुम अछत को भरने पारा। जो करने वाला है वह करता है कब, यह जो मशहूर कहावत है, जो गरजता है वह बरसता है कब। हे मुनिराज, आपने अपने सुयश का वर्णन कई बार कई कारणों से किया है मुनिराज। आपके रहते हुए आपके सुयश का वर्णन दूसरा कौन कर सकता है मुनिराज। अपने मुख जब यापन करने और बारे अनेक भांति बहुवरने। हे मुनिराज, अपने मुंह से अपनी करनी का वर्णन आप कई बार कई कारणों से कर चुके हैं। तो नहीं संतोष तो पुण्य का झुकाओ और जन सिरों के दुख साओ। हे धीर धुरंधर वीर व्रती, हे मुनिराज, हे धीर धुरंधर वीर व्रती, तुम शोभा रहित गाते। गाली देने में थोड़े भी शोभान महामन गाते। हे मुनिराज, यदि इतने पर भी संतोष न हुआ हो तो कुछ और कह डालिए। हे मुनिराज, आप तो वीरता का व्रत धारण करने वाले धैर्यवान और वीर पुरुष हो, गाली देते हुए शोभा
नहीं देते तो सूर समर करनी करही और कहीं न जनाए आप विद्यमान रण पाई को कायर कजई प्रलाप। जो करनी करने वाला है हे मुनिराज, जो करनी करने वाला है वो करके नहीं दिखला सकते हे मुनिराज, वो करके नहीं दिखला सकते जो बातें बड़ी बनाते। वो वीर नहीं कहला सकते जो देखी बहुत बनाते। हे मुनिराज, सूरवीर तो युद्ध में करनी करते हैं, अपने आप करनी का प्रधान करके अपने आप को नहीं जनाते हैं। हाँ तुम तो काल हाक जनुलावा और बार बार महिला की बुलावा। क्रोध तो मुझको ऐसा आता है मुनिराज, अरे क्रोध तो मुझको ऐसा आता है तुम्हारे घमंड को तोड़ूं। युद्ध नहीं श्री राम की इसीलिए तुम छोड़ो। हे भृगुश्रेष्ठ, आप बार बार फरसा दिखाकर मुझे डरा रहे हैं, परंतु हे राजाओं के शत्रु, मैं आपको ब्राह्मण समझकर बचा रहा हूं। तो अब जन दोष ले मोहिलो को और कटुवादी बालक व्रत वे योगो। अरे यह कटुवादी पाला आज ही मरने योग्य है, अब मुझे दोष मत देना। तो बाल मिलो की बहुत में बाजा, अब यह मरण हार बाजा जा। इसे बालक जानकर इसे मैंने बहुत बचाया है, लेकिन अब यह अवश्य ही मरने योग्य है। तू कर कुठार मया करन कोई और आगे अपराधी गुरुद्रोही। मेरे हाथ में कुठार है, मोर मैं बिना कारण से क्रोधित हो रहा हूँ, इस पर भी एक गुरुद्रोही सामने मेरे खड़ा है। उतर देत छाड़ो बिन मारे, केवल कौशिक सील तुम्हारे। और इस पर भी यह मुझे उत्तर दे रहा है और मैं इसे बचा रहा हूँ। हे विश्वामित्र जी, आपके सील के कारण। काटी कुटार कटोरे, गुरु ही उरे न हो श्रम धोरे। नहीं तो इसके सिर को मैं उठा से काट कर कब का गुरु के ऋण से उड़ीन हो जाता। गांधी सुमन कर दयासी, मुनि हरि हरि सूज। आज गण खंड हो खजमी, अजवन भोजय भोज। मुनिराज को अभी भी हरा सूझ रहा है। तो कयूं लखन मुनसील तुम्हारा, और को नहीं जान विदित संसारा। हे मुनिराज, आपके सील को कौन नहीं जानता, वो तो संसार भर में प्रसिद्ध है। आप माता पिता के ऋण से तो ऋण हो ही गए हैं, परंतु गुरु का ऋण अभी बाकी है। हे मुनिराज, मुझे इसी बात का सोच लगा हुआ है कि जो जनु हमरे माथे काड़ा, दिन चल गयो ब्याज बहुबाड़ा। हे मुनिराज, बहुत दिन बीत गए हैं, इसलिए ब्याज भी बहुत बढ़ गया होगा। हे मुनिराज, आप एक काम कीजिए, किसी अच्छे हिसाब करने वाले को बुला लाइए, तो मैं उसे थैली खोल कर दे दूंगा। मुनिराज, तो भगवर पर सुध खाओई, और विप्र विचार बचो नप दोई। अरे मोर, तू मुझे मेरा ब्राह्मण मत समझ, तू मुझे अभी जानता नहीं। तो लखन उतर याउती सरिसा,
पकसान। भरत देख जल समवचना, बोले रघुवंश भानु सियावर राम। सुनाथ करऊं बालक पर छोड़, दुरु सुध जुद मुख करई न को। हे मुनिराज, आप इस बालक को क्षमा कर दीजिए, क्योंकि यह दूध पीते बच्चे के समान है। अगर यह आपके प्रभाव के बारे में जानता तो आपकी बराबरी कभी नहीं करता। हे मुनिराज, अगर बालक कुछ अनुचित भी करता है तो माता पिता और गुरु मन ही मन अति प्रसन्न होते हैं। हे मुनिराज, आप इस बालक के दोषों को क्षमा कर दीजिए, क्योंकि आप तो बड़े शील धीर और ज्ञानी मुनि हैं। तो राम वचन सुनी कछु कजुड़ाए, गई कछु लखन बहुरी मुस्कान। तू हंसत देख नक शिकर सिलापी, राम तोर भ्राता बड़ पापी। हे राम, तेरा भाई बड़ा ही पापी है। तू गौर शरीर श्याम मन माही, और काल कुट मुख भय मुख नाई। इसका शरीर गोरा है लेकिन मन का काला है। इसका मुंह विष से भरा हुआ है, दूध का नहीं। तो लखन कयऊ हसी सुनहु मुनि, और क्रोध पाप कर मोर। जेहि बस जन अनुचित करही, जरहि विश्व प्रतिकूल। हे मुनिराज, आप तो यहाँ जानते हैं। हे मुनिराज, आप तो यहाँ जानते हैं, क्षत्रिय के लड़के लड़ते हैं। अगर कल सामने आ जाए तो भी आगे ही बढ़े। हे मुनिराज, क्रोध पाप का मूल होता है, जिससे वशीभूत होकर मनुष्य कुछ अनुचित कार्य कर बैठता है और विश्व के प्रतिकूल हो जाता है। मैं तुम्हारे अनुचुरम निराया, परिहरि कोप करैया बजाया। हे मुनिराज, मैं तो आपका दास हूँ। हे मुनिराज, अब क्रोध को त्याग कर मुझे क्षमा कीजिए। हे मुनिराज, आपके क्रोध करने से यह टूटा हुआ धनुष जुड़ नहीं जाएगा। हे मुनिराज, खड़े खड़े आपके पैर दुखाए होंगे। बैठ जाइए मुनिराज, बैठ जाइए। तो जोरी अति प्रिय जो करई उपाई, और जो रही कहूँ बड़ गुनी बुलाई। हे मुनिराज, मैं फिर कहता हूँ, क्यों है आपको पश्चाताप? तोड़ दिया धनुष हमने, जोड़ लीजिए आप। हे मुनिराज, यदि यह धनुष आपको इतना ही प्रिय है तो कोई उपाय किया जाए, किसी अच्छे गुणी को बुलाकर इसे जुड़वा दिया जाए। बोलत लखन ही जनक डराई, और मस्त करऊं अनुचित फल नाई। हे लक्ष्मण, शांत रहो।